हेलो फ्रेंड्स। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मुझे आज ये Redmi Note 6 Pro रिसीव हुआ है। ठीक है, ये मैंने 23rd को जो है ऑनलाइन बुकिंग किया था। तो इसका आज हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे। तो चलिए, इसको सबसे पहले जो बॉक्स जो हमको रिसीव हुआ है, ये ऊपर में इसका जो केसिंग है इसको हटाते हैं और फिर देखते हैं। तो हमें यहाँ पे सामने में मिल रहा है ये रैपिंग किया हुआ कि एक जो है ये बॉक्स है Redmi Note 6 Pro का। तो इसका जो है ऊपर का पॉलिथीन जो है इसको हम लोग हटाते हैं, इसको उठा रहे हैं। तो और यहाँ सील भी है, इसको भी हटाना है। ये हट गया। अब देखते हैं कि अंदर बॉक्स के अंदर क्या क्या आइटम हमें रिसीव हुआ है। तो ये हमने खोला और सबसे पहले जो सामने आया वो है Redmi Note 6 Pro। ठीक है, ये ब्लू वेरिएंट में है। और इससे पहले मैं दिखा दूं कि बॉक्स कंटेनर जो पीछे में जो ये दिया हुआ है, ये है हमारा 20 मेगापिक्सल प्लस 2 सेल्फी डुअल सेल्फी कैमरा प्लस 12 प्लस 5 मेगापिक्सल बैक कैमरा है। 6.2 इंच जो कि 19:9 एस्पेक्ट रेशियो है। फिर 4000 mAh की बैटरी दी हुई है इसमें, प्लस 4 GB रैम एंड 64 GB रोम का इसका स्टोरेज है। और ये जो है हमारा ब्लू वेरिएंट में दिया हुआ है। तो चेक करते हैं इसको, ये ब्लू कलर में है, काफ़ी अच्छा लुक दिख रहा है एक तरह से। ठीक है, अब देखते हैं बॉक्स कंटेनिंग बॉक्स में क्या क्या है। तो ये देख सकते हैं हम लोग कि एक यूजर गाइड है ये। उसके बाद ये ट्रांसपेरेंट क्लियर केसिंग है, केस है, काफ़ी स्मूथ और सॉफ्ट है ये। उसके बाद हम देख सकते हैं कि यहाँ हमारे पास जो है अडेप्टर है, जिसकी यहाँ पे रेटिंग दी हुई है 0.35 एम्पियर इनपुट है और आउटपुट जो है 2 एम्पियर और 5 वोल्ट आउटपुट है। तो ये 10 वाट का अडेप्टर है। और फाइनली जो है ये माइक्रो यूएसबी केबल, बस इतना। तो चलिए फटाफट करते हैं इसको बूट। तब तक इसको हम लोग इसके बैक क्या क्या है वो देखते हैं। यहाँ हम लोग देख सकते हैं कि फिंगर प्रिंट सेंसर है, कैमरा है और राइट साइड में वॉल्यूम रोकर और पावर बटन है। फिर ऊपर की ओर जो है 3.5 ऑडियो जैक और इंफ्रारेड पोर्ट है। नीचे की तरफ यूएसबी पोर्ट है। उसके बाद स्पीकर है। ये 6.2 इंच का डिस्प्ले है जो कि 19:9 एस्पेक्ट रेशियो में से है। MIUI 9 जो है रेडमी का अपना UI है। और वही सेम चीज़ जो है ऊपर में इसका स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है। 20 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल पोर्ट्रेट सेल्फी दिया हुआ है, वो जो मैं अभी बता रहा था। और स्नैपड्रैगन 636 जो है प्रोसेसर इसमें यूज किया गया है। जो सबसे पहले हम लोग ऊपर का जो ये गार्ड है इसको हटाते हैं। अब देख सकते हैं हम लोग यहाँ पे सेट पासवर्ड करने बोल रहा है, तो फिंगरप्रिंट दे रहे हैं। तो यहाँ पे ऐड फिंगरप्रिंट, एडिट सक्सेसफुली। तो जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि हमारा फ़ोन ये बूट हो चुका है। चलिए सेटिंग्स में चलते हैं और देखते हैं अबाउट फ़ोन में हमको इस फ़ोन के साथ क्या क्या मिल रहा है। तो यहाँ देख रहे हैं मॉडल नंबर Redmi Note 6 Pro। एंड्रॉयड वर्जन जो है 8.1 जो है एंड्रॉयड वर्जन है। एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच जो है वो 1/8/2018 का डाला गया है। ठीक है, और फिर CPU तो वही ऑक्टा कोर 1.80 गीगाहर्ट्ज़ का है। रैम 4 GB और इंटरनल स्टोरेज जो है वो 51.58 GB अवेलेबल स्पेस है। और जो इसका जो मैक्सिमम कैपेसिटी है 64
टोटल है 64 GB। तो अवेलेबल आपको 51.58 मिल पाएगा। और तो ये था फ्रेंड्स इसकी स्पेसिफिकेशंस इंटरनल। और ये लुक्स के मामले में तो काफ़ी मेटल फिनिश ठीक अच्छी लग रही है, मगर और भी बेटर हो सकती थी। ओके फ्रेंड्स, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। आपको ये फ़ोन कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइए। तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। टिल देन, बाय बाय।